हेलो एवरीवन। चलिए आज बात करते हैं वो क्या गलती है जिसकी वजह से आपके बच्चे में नमूनिया बनने लगता है, खांसी बनने लगती है। देखिए क्या होता है, अक्सर माँ बाप अपने बच्चे को टैल्कम पाउडर लगाते हैं। जो माँ बाप को लगता है कि टैल्कम पाउडर से हमारा बच्चा फ्रेश रहेगा, स्मेल अच्छी आएगी। तो देखिए ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। आप अपने बच्चे को टैल्कम पाउडर ना लगाएं। अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ पीडियाट्रिक्स ने भी बच्चों में टैल्कम पाउडर लगाने के लिए मना किया है। देखिए जब आप अपने बच्चे को टैल्कम पाउडर लगाते हैं तो वो हवा में उड़कर लंग्स में जाता है। इससे आपके बच्चे में एलर्जी बनती है। इससे आपके बच्चे में रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होने लगता है और धीरे धीरे बच्चा कमज़ोर होने लगता है, प्रॉपर खांसी रहने लगती है, जो आपके बच्चे के लिए सही नहीं है। आप इसके लिए एक काम ये कर सकते हैं, एक कॉटन का कपड़ा लें या कोई रुई भी ले सकते हैं जिसे कॉटन बोलते हैं। उससे आप अपने बच्चे को ड्राई रखें और मार्केट में बहुत सारे मॉइस्चराइज़र आते हैं, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बच्चों के लिए ही होते हैं। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।